बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अपने चैनल शफीक मेडिसिन इन्फो में आपको वेलकम करता हूं। आज मैं आपसे बात करूंगा बच्चों के एक कफ सिरप से मुतल्लिक। अमूमन बच्चों को एलर्जिक कफ होती है, प्रोडक्टिव कफ होती है, मुख्तलिफ़ किस्म की खुशक खांसी वगैरह होती है। तो आज बच्चों के जिस कफ सिरप का मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ उसका नाम है सिरप टिक्सिलिक्स। पहले मैं आपको इसके फार्मूलेशन से मुतल्लिक आगाह करूं तो इसमें प्रोमेथाजीन HCl प्लस फोल्कोडीन इसमें इस्तेमाल किया गया है। यह दोनों फार्मूलों का मजमूआ है और अल्कोहल मौजूद होती है। ये सिरप एनाल्जेसिक भी है और एंटीहिस्टामिन भी, क्योंकि इसमें शामिल मेडिसिन प्रोमेथाजीन HCl जो कि एनाल्जेसिक का काम भी करता है। एंटाहिस्टामिन का मतलब होता है कि अगर एलर्जिक खांसी हो तो इसके लिए भी ये यूज़ होता है। और अक्सर देखा गया है कि बच्चे खांसी करते हुए कै वगैरह भी कर देते हैं, तो इनके लिए एंटी एमिटिक यानी कै मतली वगैरह के लिए भी ये सिरप बेहतरीन है। और इस सिरप में एनाल्जेसिक फार्मूला भी शामिल है, क्योंकि इसमें प्रोमेथाजीन जो शामिल है और ये 120 ml बोतल में दस्तयाब है। वो खांसी खुशक या बलगमी होती है और आप जानते हैं कि खांसी अंदरूनी झिल्लियों के वर्म और तकलीफ को और बढ़ा देती है। शरबत में मौजूद एंटीहिस्टामिन मसलन एलर्जी की वजह से नाक बंद होना, नाक से पानी बहना, छींकें वगैरह आना और नाक से जो रुतूबत गले में गिरती है, इसके लिए बेहद मुफीद है। और यह रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी इस्तेमाल होता है। ये एलर्जिक रिएनिटीज़ में भी इस्तेमाल होता है। और आप जानते हैं कि एलर्जिक में नाक के इर्द गिर्द सूजन हो जाती है और सुरख हो जाता है और इससे मवाद भी निकलना शुरू हो जाता है। और इसके अलावा बच्चों में रात को खुशक खांसी जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है, इसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। गले की खराश में ये बहुत फ़ायदेमंद है। इस सीरम में फोल्कोडीन जो फार्मूला है, इससे बच्चों में रिलैक्सेशन हो जाती है और सांस की दिक्कत में आसानी पैदा हो जाती है। व्यूअर्स, अब मैं आपको इसकी मिकदार खुराक के बारे में बताता हूँ। 3 साल से 5 साल की उम्र के बच्चों में इसमें 5 ml का एक चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा दे सकते हैं। और 5 से 10 साल के बच्चों के लिए तकरीबन 1.5 से 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा ये इस्तेमाल करा सकते हैं। हाँ व्यूअर्स, कफ सिरप के इस्तेमाल से मैंने आपको पहली वीडियोज़ में भी बताया था कि हल्की सी गुनूदगी हो सकती है, इसलिए इसकी मिकदार कम कर देनी चाहिए। यह डॉक्टर से दवाई तजवीज़ करे उसी हिसाब से बच्चे को डोज देनी चाहिए, ताकि किसी भी किस्म की प्रॉब्लम या परेशानी से बचने के लिए बेहतर तौर पर यह दवाई एडवाइस दी जा सके। व्यूअर्स, अब मैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में आपसे बात करता हूँ। इस सिरप को ज़्यादा अरसे तक इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए, क्योंकि इससे बेचैनी, डिप्रेशन, वॉमिटिंग वगैरह हो सकती है। और कंट्राइंडिकेशन में वो मरीज जो प्रोमेथाजीन HCl से एलर्जिक होते हैं, यानी इस दवाई से बहुत ज़्यादा हसास हों या वो फोल्कोडीन से एलर्जिक हों, तो इसमें भी इसका इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए। और हाँ व्यूअर्स, 2 साल से कम उम्र बच्चों में इसका इस्तेमाल नहीं कराया जाना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो जो बच्चों के सिरप टिक्सिलिक्स से मुतल्लिक थी पसंद आई होगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली मेडिसिन से मुतल्लिक वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। अल्लाह हाफिज़।